हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम जानेंगे नेज़ो क्लियर स्प्रे के बारे में। तो दोस्तों, कई बार हमारी नाक बंद हो जाती है सर्दी के कारण, या कोई एलर्जी हो जाती है हमारी नाक में। तो उससे क्या है कि हमारा चिड़चिड़ापन हो जाता है थोड़ा। तो उसके लिए एक है नेज़ो क्लियर स्प्रे। लगभग इसकी 64 MRP है, और इसे आप दिन में 1 से 2 बार डाल सकते हैं। इससे आपको बहुत ही राहत मिलेगी। और बच्चा हो तो उसे दिन में 1 बार दें।